हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा रेक्सकॉप डीएक्स सिरप के बारे में। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, रेक्सकॉप डीएक्स सिरप बहुत ही बेहतरीन खांसी की सिरप है। अगर किसी व्यक्ति को सूखी खांसी की समस्या है या खांसी के साथ जुकाम की भी परेशानी है तो उनके लिए ये बहुत ही फायदेमंद सिरप है। इस सिरप को 18 साल से ऊपर कोई भी व्यक्ति 10-10 ml दिन में 4 बार ले सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।